Hello class, now in this lecture we will see the effect of rake angle on the vehicle stability. The main task of the rake angle is to provide a caster effect. Now there are two types of caster, one is a positive caster and the negative caster. When the positive rake angle is provided, the imaginary point means whenever positive rake angle is there means positive caster is there. If negative rake angle is there means negative caster is there. Okay, so caster in the way caster angle, okay, caster effect. So when positive rake angle is there, then the imaginary point raised in front of contact patch of tire which is responsible of positive caster effect means jo hamara imaginary point hai, the point of intersection of स्टेयरिंग एक्सेस विद द ग्राउंड सर्फेस, उसको हम क्या बोलते हैं, इमेजनरी पॉइंट. दैट इमेजनरी पॉइंट इज लाइज इन फ्रंट ऑफ अ कॉन्टैक्ट पैच ऑफ टायर. देन वी आर गेटिंग द इफेक्ट ऑफ द पॉजिटिव कैस्टर. ओके, एंड इट इज द फ्रंट विल फॉलो द इमेजनरी पॉइंट. मीन्स हमारा इमेजनरी पॉइंट होता है वो कॉन्टैक्ट पैच होता है टायर का, उसके फ्रंट में लोकेट होता है. बिकॉज ऑफ दैट the tire contact patch following the imaginary point. So because of that we are getting a directional stability, okay, not a sensitivity. If negative caster effect is there, then imaginary point may located behind the contact patch of tire. Matlab jo hamara imaginary point hai, that is intersection point of steering axis and the ground surfaces, is called as a imaginary point. That may lie behind the tire contact patch. In such circumstances the imaginary point supposed to travel follow the tire contact patch. So in such cases mein humko negative caster ka effect milta hai, which results the steering become too sensitive. Matlab thoda sa bhi koi ground se side force act hua due to the irregularity, in that direction vehicle supposed to be a steer. Like जो हमारे घर में जो हॉस्पिटल में स्ट्रेचर्स होते हैं, दैट हैविंग वेरी डायरेक्शनल, उसका जो व्हील्स होते हैं उसको डायरेक्शनल सेंसिटिविटी होती है. थोड़ा सा भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में पुश कर दिया, इन एट दैट डायरेक्शन वो जो व्हील्स होते हैं उसके वो डायरेक्ट और स्टीयर हो जाते हैं. सो दे आर वेरी सेंसिटिव अबाउट चेंज ऑफ डायरेक्शन. ओके, बट पॉजिटिव कैस्टर अगर रहता है तो वो डायरेक्शन के अबाउट बहुत स्टेबल होता है. बिकॉज ऑफ दैट कुछ भी इरेगुलर रोड सरफेस के वजह से कुछ भी साइड फोर्स लगा व्हील के ऊपर, ओके, विदाउट राइडर डिमांड, अगर साइड फोर्स लगा बिकॉज ऑफ द रोड इरेगुलरिटी, तो उस डायरेक्शन में वो डायरेक्शन जिस डायरेक्शन में रोड व्हील जा रहा है उस डायरेक्शन को छोड़ते नहीं है, वो उसी डायरेक्शन में स्टेबल रहते हैं, उसी डायरेक्शन में स्टीयर पोजिशन में रहते हैं. सो इट्स कॉल्ड एज अ डायरेक्शनल स्टेबिलिटी विच वी आर गेटिंग इन केस ऑफ द पॉजिटिव कैस्टर. इन केस ऑफ नेगेटिव कैस्टर वी आर गेटिंग अ डायरेक्शनल सेंसिटिविटी. ओके, सो दिस वेन कैन ऑल्सो वी कैन ऑल्सो हैव अ सेम ट्रेल वैल्यू विद अ डिफरेंट रेक एंगल बट नॉट सेम स्टेयरिंग मैकेनिज्म. ओके, सो ट्रेल वैल्यू एंड द रेक एंगल इज एज गुड एज गिव अ सेम पॉजिटिव रेक एंगल हम बोलते हैं, या पॉजिटिव कैस्टर एंगल हम बोलते हैं, या पॉजिटिव ट्रेल बोलते हैं. सो दैट वी आर गेटिंग अ डायरेक्शनल स्टेबिलिटी. नेगेटिव कैस्टर, नेगेटिव रेक एंगल, वी आर गिविंग अ डायरेक्शनल सेंसिटिविटी. नाउ इफ वी कैन ऑल्सो हैव अ सेम ट्रेल, मतलब सेम ट्रेल वैल्यू है इन ऑन ऑल थ्री कंडीशन, वी आर हैविंग अ सेम ट्रेल वैल्यू बट एट अ डिफरेंट रेक एंगल. ओके, सो देखो एट दैट पॉइंट रेक एंगल डिफरेंट है. At this point, rake angle. What is a rake angle? It is an angle between steering axis. Okay. Rake angle is nothing but the angle between steering axis and the vertical axis. Here, rake angle सबसे ज़्यादा है, and here rake angle zero है. How zero? Steering axis here and the rake angle is vertical axis here. इन दोनों के बीच में का angle क्या है? Zero है. But what is the condition? Steering mechanism different है. How steering mechanism different? In this case, you can observe a steering axis is passing through center of the wheel. मतलब जो head tube है, वो offset नहीं है, zero offset, no offset available है यहाँ. So offset नहीं है, so steering mechanism is different. Either with offset,
वी आर गेटिंग फ्रंट ऑफसेट जो हमने स्टेरिंग ज्योमेट्री में देखा था दैट फ्रंट ऑफसेट इज देयर बट यहाँ फ्रंट ऑफसेट नहीं है. हियर वी आर गेटिंग अ निगेटिव ऑफसेट. ऑफसेट है बट निगेटिव साइड में. पॉजिटिव ऑफसेट दिस इज अ पॉजिटिव ऑफसेट दिस इज अ निगेटिव ऑफसेट. ओके सो रेक्टेंगल जीरो है बट एंड वी आर गेटिंग अ सेम ट्रेल. द वैल्यू ऑफ ट्रेल इफ यू कैलकुलेट इन mm ओके फ्रंट ग्राउंड विल बी सेम. सो हियर विथ द सेम कैस्टर इफेक्ट हमने बोला कि इमेजिनरी पॉइंट जब कॉन्टैक्ट पैच के फ्रंट में लोकेट होता है इमेजिनरी पॉइंट दैट इज इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ स्टेरिंग एक्सेस एंड द ग्राउंड जब कॉन्टैक्ट पैच के फ्रंट में लोकेट होता है दैट टाइम विल फॉलो द इमेजिनरी पॉइंट. ओके एंड दैट टाइम वी आर गेटिंग अ डायरेक्शनल स्टेबिलिटी. सो ऑल दिस कंडीशन में हमें हमारा जो इमेजिनरी पॉइंट है वो फ्रंट में है बट हमारा रेक एंगल का वैल्यू डिफरेंट है. यहाँ रेक एंगल का वैल्यू कुछ अलग है. यहाँ रेक एंगल का वैल्यू ज्यादा है. यहाँ रेक एंगल का वैल्यू जीरो है. सो फॉर डिफरेंट रेक एंगल वी आर गेटिंग अ सेम ट्रेल बट स्टेरिंग अरेंजमेंट इज डिफरेंट. यहाँ जीरो ऑफसेट है फ्रंट ऑफसेट. यहाँ कुछ ऑफसेट है और यहाँ निगेटिव ऑफसेट है. ओके सो सेम इफेक्ट वी आर गेटिंग but steering mechanism is different. That is another case. Okay, now as rake angle is increases, now all these three cases which is shown on the slide are the same kind of steering mechanism. Okay, same configuration in all those three steering axis that is head to passing through from the center of the wheel. मतलब जीरो ऑफसेट है. फ्रंट ऑफसेट जो है वो जीरो है. डायरेक्टली हेड ट्यूब ही सेंटर ऑफ व्हील से पास हो रहा है. ओके ओके सो हम देख सकते हैं कि हमारा जो रेक एंगल है वो इंक्रीज हो रहा है 15 या 30 या 45. सो हियर एज द वैल्यू ऑफ रेक एंगल इंक्रीजेस द बोथ द ट्रेल ऑल्सो इनके बट फॉर द सेम कॉन्फिगरेशन. सो एज रेक एंगल इंक्रीजेस हमारा क्या हो रहा है ट्रेल बढ़ रहा है. सो हम ये भी बोल सकते हैं कि एज रेक एंगल इंक्रीजेस डायरेक्शनल स्टेबिलिटी इंक्रीजेस बट थिंक इज दैट वी शुड हैव अ सेम स्टेरिंग कॉन्फिग्रेशन. यहाँ क्या है स्टेरिंग कॉन्फिग्रेशन जीरो फ्रंट ऑफसेट जीरो फ्रंट ऑफसेट जीरो फ्रंट ऑफसेट. सो इन अ सेम काइंड ऑफ स्टेरिंग कॉन्फिग्रेशन जीरो जीरो या ये हमने कंपेयर किया जीरो स्टेरिंग ऑफ फ्रंट ऑफसेट के साथ हमने यहाँ कंपेयर किया 15 रेक एंगल 30 रेक एंगल और 45 रेक एंगल. ओके सो एज रेक एंगल इंक्रीज हमारा फ्रंट ट्रेल जो है वो बढ़ रहा है. एज फ्रंट ट्रेल इज इंक्रीजेस द वैल्यू ऑफ सेल्फ फ्राइटनिंग टॉर्क इज इंक्रीजेस व्हिच आई हैव सीन इन द इफेक्ट ऑफ द ट्रेल. सो एज द सेल्फ फ्राइटनिंग टॉर्क इंक्रीजेस डेफिनेटली योर रोड व्हील्स बिकम फ्रंट व्हील्स बिकम मोर डायरेक्शनली स्टेबल. ओके सो इन केस ऑफ द सेम काइंड ऑफ स्टीयरिंग कॉन्फिगरेशन इफ योर रेक एंगल इज इंक्रीजेस देन you have a good directional stability and as rake angle increases your front ground trail is also increases as we can see. After that when we are keeping ground trail constant now humne pichle case mein kya compare kiya tha same steering configuration ke sath compare kiya. Now is case mein hum compare karenge when we are keeping a ground trail constant idhar jo ground trail hai wahi ground trail hum yahan rakhenge. Okay then steering constant try to enhance the rake angle. Ground trail हम एक जैसा ही रख रहे हैं but जो हमारा rake angle है that is angle between vertical axis and steering axis उसको increase कर रहे हैं. So देखो अगर increase करना है हमें angle between vertical axis and steering we have to provide some offset. Okay यहाँ zero offset था. हम क्या कर रहे हैं rake angle जो है वो इंक्रीज कर रहे हैं बाय कीपिंग ग्राउंड ट्रेल कांस्टेंट. ओके सो व्हेन वी आर ट्राई टू कीप अ ग्राउंड ट्रेल कांस्टेंट विद इंक्रीजिंग स्टीयरिंग एक्सेस इंक्रीजिंग रेक एंगल दैट टाइम हमें स्टीयरिंग कॉन्फिगरेशन चेंज करना पड़ रहा है. दैट इज वी आर डूइंग और वी आर प्रोवाइडिंग अ फ्रंट ऑफसेट. ओके फॉर रिलैक्स सिटिंग पोजिशन रेक एंगल जितना हम देंगे उतना क्या होगा ड्राइवर के टूवर्ड्स स्टीयरिंग हैंडल इजिली जाएगा. इजिली ड्राइवर के सिटिंग पोजिशन पोस्चर तक हैंडल बार जो है ग्रैप पोजिशन वो इजिली ड्राइवर तक रीच हो सकेगा. दैट्स वाई ड्राइवर कैन सीट बिहाइंड एट वेरी रिलैक्स पोजिशन. ओके सो फॉर रिलैक्स पोजिशन इफ यू ट्राई टू इंक्रीज द रेक एंगल बाय कीपिंग ग्राउंड ट्रेल कॉन्स्टेंट. ओके द स्टीयरिंग मैकेनिज्म नीड टू बी अ चेंज. या एज आई टोल्ड यू द स्टीयरिंग मैकेनिज्म क्या था स्टीयरिंग हेड ट्यूब इज सेंटर्ड
या हेड ट्यूब विथ ऑफसेट है. ओके, सो व्हाट मीन टू से, जब हमें ग्राउंड ट्रेल इफेक्टिव, जो हमारा ग्राउंड ट्रेल है वो ग्राउंड ट्रेल कांस्टेंट रखना है, उसी के साथ रेक एंगल बढ़ाना है टू एनहांस अ रिलैक्स पोजिशन पोस्चर ऑफ द ड्राइवर, दैट टाइम हमको स्टेयरिंग कॉन्फिगरेशन चेंज करना पड़ेगा. सो वी हैव टू एनहांस द ऑफसेट. ओके, फ्रंट ऑफसेट या जो भी हेड ट्यूब है या स्टेयरिंग एक्सेस है वो सेंटर से पास नहीं हो रहा है व्हील के, वो क्या ऑफसेट है. ओके, सो इट पासिंग थ्रू समवॉट डिस्टेंस, दैट इज नथिंग बट द फ्रंट ऑफसेट, जो जितना भी दिया है वहां से वो पास होगा. बट इफ यू कैलकुलेट द फ्रंट रेल यहाँ, दैट विल बी सेम एज दिस कॉन्फिगरेशन ऑफ द स्टेयरिंग. ओके, सेम ग्राउंड ट्रेल मिलेगा, बट रियल ट्रेल रिड्यूस एंड स्टेयरिंग बिकम स्लाइटली क्विक एंड ईजी टू टर्न. अब रियल ट्रेल क्या है? रियल ट्रेल इज नथिंग बट द इफेक्टिव ट्रेल. रियल ट्रेल, वॉट इज अ रियल ट्रेल? हमने देखा था रियल ट्रेल इज नथिंग बट द परपेंडिकुलर डिस्टेंस और परपेंडिकुलर डिस्टेंस मेजर बिटवीन इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ वर्टिकल एक्सेस विद ग्राउंड सर्फेस टू द स्टेयरिंग एक्सेस. ओके, सो हियर एज ऑफसेट दिया, सो ये जो लाइन है वो यहाँ था पहले, थोड़ा यहाँ शिफ्ट हो गया. सो बिकॉज ऑफ दैट ये जो डिस्टेंस है, इफ यू मेजर परपेंडिकुलर फ्रॉम द इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ वर्टिकल एक्सेस एंड ग्राउंड सर्फेस, दैट बिकम लेस एज कम्पेयर टू दिस वन. ओके, सो अभी है क्या? सो एट दिस पॉइंट हमारा जो न्यूमेटिक ट्रेल सेल्फ राइटनिंग फोर्स होता था, जो एक्ट होता है, विल एक्ट एट दिस पॉइंट. ओके, एट दिस पॉइंट एंड इन दिस केस इट इज एट दिस पॉइंट. ये डिस्टेंस थोड़ा ज़्यादा है, ये डिस्टेंस थोड़ा कम है. ओके, सो बिकॉज ऑफ दैट वॉट एवर द सेल्फ राइटनिंग फोर्स यहाँ लगने वाला है वो कम लगने वाला है, एंड बिकॉज ऑफ दैट हमारा जो स्टेयरिंग सिस्टम है स्लाइटली क्विक एंड ईजी टू टर्न हो जाएगा. ओके, इट इज ईजी टू टर्न वेन वी आर गिविंग अ ऑफसेट, फ्रंट ऑफसेट अगर हम दे रहे हैं तो वो क्या होगा, वो थोड़ा सा ईजी टू टर्न हो जाएगा. सो वॉट इज अ समरी ऑफ दिस, कि एज रेक एज वी हैव अ सेम स्टेयरिंग कॉन्फिगरेशन एज लाइक दिस. ओके, एज रेक एंगल इंक्रीजेस ट्रेल इंक्रीजेस, एज ट्रेल इंक्रीजेस सेल्फ राइटनिंग टॉर्क इंक्रीज, टू फॉर टू हाई ट्रेल वी आर हैविंग अ टू मच सेल्फ राइटनिंग टॉर्क विच इज रिस्पॉन्सिबल टू हेवी स्टेयरिंग. ओके, हेवी स्टेयरिंग फॉर द टर्निंग, एंड इफ यू हैव टू स्मॉल ट्रेल देन फ्रंट ट्रेल देन वी आर हैविंग अ वेरी लाइटर स्टेयरिंग, दैट इज लाइट टू कंट्रोल, लाइट टू स्टेयर. इफ यू हैव अ सेम ट्रेल वैल्यू बट फॉर द मोर रिलैक्स पोजिशन, if we give if we enhance the rake angle then we have to provide a offset. okay, front offset, and because of that hamara jo real trail hota hai uska value kam ho jayega, and because of that again jo steering system hai wo light to control ho jayega. okay, easy to turn ho jayega. after that the next thing, when we are keeping a rake angle constant and increasing the fork offset. okay, now this is a different position of rake angle I have shown. This is the first, the value of rake angle is same. What is the rake angle? It is the angle between this vertical axis and the vertical axis and this axis. Okay, if you calculate the value of all those is same, angle between this vertical axis and this line is same, because all those line are parallel to this one, all blue lines are parallel to red line. So this is the first initial case of the steering axis. After that, second case of steering axis, I'm slightly try to increase the offset. As I'm increasing the offset, what happened? Initially, there's a zero offset. Because of that, the steering axis is passing through the center of the wheel. Now, I have provided somewhat offset. Okay. Now, somewhat more offset I have provided. So, in that way, I try to enhance the offset. Okay. For what purpose I am enhancing the offset? To give a more relaxed posture, as you can see in this bike. We have somewhat more offset and rider sitting somewhat here, so easy the handlebar is reaching to driver hand, not rider coming or rider try to reach to towards the handle. Okay, so as we are try to enhance the offset for the more relaxed position of posture of the rider. Okay, so this is the case we are getting. Okay, so rake angle constant, increase in the fork offset to reduce the ground trail, the real trail is also reducing in order to reduce the self-centered, which result
slight effort from rider side reduced to steer the vehicle, which result slight effort reduces result reduces self centering torque. okay, so जैसे जैसे हम ये बढ़ा रहे हैं, क्या ऑफसेट बढ़ा रहे हैं, फ्रंट ऑफसेट फॉर व्हाट पर्पस, फॉर द मोर रिलैक्स पोस्चर ऑफ द राइडर. सो क्या हो रहा है, सेल्फ रियर ट्रेल भी चेंज हो रहा है एज ग्राउंड ट्रेल रिड्यूस हो रहा है. देखिए जैसे जैसे हम देख रहे थे ग्राउंड ट्रेल कम हो रहा है. दिस इज द लेंथ ऑफ ग्राउंड ट्रेल. व्हाट इज अ ग्राउंड ट्रेल, इंटरसेक्शन डिस्टेंस बिटवीन इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ स्टेयर विद ग्राउंड टू द वर्टिकल एक्सिस इंटरसेक्शन पॉइंट विद द ग्राउंड. ओके, सो दिस जैसे वैसे हमारा ग्राउंड ट्रेल कम हो रहा है, सो वैसे वैसे हमारा रियर ट्रेल भी कम होगा. जैसे कि हमने इस प्रीवियस केस में देखा, फ्रंट ऑफसेट दिया हमने, सो रियल ट्रेल चेंज हो गया. यहाँ रियल ट्रेल थोड़ा ज्यादा है, सो दिस स्टीयरिंग सिस्टम इज समवॉट हेवियर एज कम्पेयर टू दिस, सो दिस वन इज लाइटर. सो सेम केस यह हो रहा है, ग्राउंड ट्रेल बढ़ा रहे सॉरी पॉजिटिव फ्रंट ऑफसेट बढ़ा रहे हैं, सो हमारा ग्राउंड ट्रेल कम हो रहा है एज सेम रियल ट्रेल भी कम हो रहा है. एंड जैसे रियल ट्रेल कम होगा हमारा क्या सेल्फ राइटिंग टॉर्क कम होगा एंड एट दिस पॉइंट नेगेटिव रियल ट्रेल हो जाएगा हमारा, या जो फ्रंट ट्रेल होगा वो नेगेटिव रहेगा. व्हेन इंटरसेक्शन पॉइंट और इमेजिनरी पॉइंट इज लाइज बिलोइंग बिहाइंड द कॉन्टैक्ट पैच, ओके टायर कॉन्टैक्ट पैच, दैट टाइम स्टेयरिंग इतना सेंसिटिव हो जाएगा दैट टाइम कि ड्राइवर इट डिफिकल्ट बाय ड्राइवर टू स्टीयर इन अ वन डायरेक्शन. इट कंटिन्यूसली डांसिंग एट अबाउट द डायरेक्शन वेयर इट गेट स्लाइट फोर्स. ओके, सो इट थोड़ा सा भी फोर्स लेफ्ट डायरेक्शन में लगे स्टीयरिंग स्टार्ट टू स्टीयर इन लेफ्ट. इफ थोड़ा सा भी लेफ्ट में राइट में लगा तो अगेन इट स्टार्ट टू स्टीयर इन राइट. सो ऑलवेज स्टीयरिंग स्टार्ट टू डांसिंग अबाउट द डायरेक्शन, सो इट बिकम डायरेक्शनल सेंसिटिविटी. सो जैसे जैसे हम फ्रंट ऑफसेट बढ़ाते जाएंगे इन ऑर्डर फॉर मोर रिलैक्स पोजिशन, हमारा क्या हो जाएगा डायरेक्शनल सेंसिटिविटी बढ़ेगा. बट अपोजिट टू दैट अगर हम ब्रेक इस केस में सेम टायर सेम स्टीयरिंग कॉन्फिग्रेशन के केस में, ओके इफ यू ट्राई टू कंपेयर विद अ रेक एंगल 15 13 एंड 45, सो एज रेक एंगल इंक्रीजेस क्या हो रहा है, हमारा फ्रंट ट्रेल बढ़ रहा है और स्टेबिलिटी बढ़ रहा है. यहाँ भी क्या हो रहा है, रेक एंगल कॉन्स्टेंट है, सिर्फ ऑफसेट बढ़ा रहे हैं. ओके, फ्रंट ऑफसेट रेक एंगल बढ़ा नहीं रहे, रेक एंगल कॉन्स्टेंट ही है एज दिस ब्लू लाइन आर ऑल दोज ब्लू लाइन्स आर पैरेलल टू रेड लाइन. सो रेक एंगल हमारा कॉन्स्टेंट ही है, सिर्फ हम क्या कर रहे हैं स्टीयरिंग ऑफसेट बढ़ा रहे हैं फॉर मोर रिलैक्स पोस्चर ऑफ द राइडर. ओके, सो जितना हम स्टीयरिंग ऑफसेट बढ़ाएंगे उतना हमारा डायरेक्शनल सेंसिटिविटी बढ़ेगा, नॉट अ डायरेक्शनल स्टेबिलिटी. ओके, बट रेक एंगल अगर हम बढ़ा रहे हैं सो हमारा क्या होगा, फ्रंट ट्रेल बढ़ता है और डायरेक्शनल स्टेबिलिटी बढ़ेगा, स्टीयरिंग बिकम मोर स्टेबल. Okay, so that is the summary of it, the effect of rake angle. Okay, I hope you understood.